बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। अब इस बाइक के हैंडल में एक प्रॉब्लम है। हैंडल टाइट करने से हैंडल जो है वो जाम हो जाता है और जैसे ही थोड़ा सा लूज़ करें जहाँ पे इसको होना चाहिए तो जंप लगने से आवाज़ पैदा करता है। अब कस्टमर के मुताबिक कुछ टाइम पहले भी उन्होंने इस बाइक के हैंडल कप डलवाए थे। अब इस बाइक के इतनी जल्दी हैंडल कप जो है वो क्यों ख़राब हुए हैं या किसी भी बाइक के हैंडल कप जल्दी क्यों ख़राब होते हैं, इस वीडियो में आपके साथ कंप्लीट डिटेल शेयर करेंगे और हैंडल कप रिप्लेस करने का सही तरीका भी आपको बताएंगे कि किस तरीके से आप हैंडल कप रिप्लेस कर सकते हैं। अब आप अगर यहाँ पे गौर से देखें तो यहाँ पे एक अदद रबड़ होती है, वो रबड़ यहाँ पे नहीं लगी हुई। अब यहाँ पे जब रबड़ नहीं लगी होगी, जब आप बाइक की वाटर सर्विस कराएंगे तो डायरेक्टली पानी जो है यहाँ पे हैंडल कप में जाएगा और जब हैंडल कप में पानी जाएगा इसकी गोलियों पे भी रस्ट लग जाता है और कप पे भी रस्ट लग जाता है, ग्रीस जो है वो सारी निकल जाती है और जब वहाँ पे रस्ट लग जाएगा हैंडल कप जो हैं वो भी डैमेज हो जाएंगे, कोन भी डैमेज हो जाएगी और गोलियाँ भी डैमेज हो जाएंगी। और जब हैंडल कप और गोलियाँ इसी तरह ऊपर वाली और वही पानी जो है नीचे जाएगा, यहाँ पे अगर आप गौर से देखें तो आपको रस्ट भी नज़र आ रहा है, नीचे वाली भी डैमेज हो जाएंगी। तो ये जो रबड़ है लगी होना ज़रूरी है। और दूसरे नंबर पर अगर आप बाइक की वाटर सर्विस नहीं भी करवाते, ग्रीस लगी होती है, यहाँ पे डस्ट जाएगी, उस डस्ट की वजह से भी हैंडल कप जो है जल्दी ख़राब होंगे और हैंडल जो है वो जाम होगा और जब आप हैंडल लूज़ करेंगे जंप लगने से आवाज़ पैदा करेगा। ये प्रॉब्लम एक कॉमन सी होती है अक्सर बाइक्स का, या तो ये वाला हैंडल कप की जो चेक नट वाली रबड़ है या तो ये लगी नहीं होती या तो वो क्रैक होती है या कहीं से टूटी हुई होती है, या चेक नट के ऊपर वो लूज़ होती है जिसकी वजह से डस्ट और पानी जो है हैंडल गोलियों में जाता है और हैंडल कप कोन जो है वो जल्दी ख़राब हो जाते हैं। तो इसको अब रिप्लेस कैसे करना है, सही तरीका क्या है, इस वीडियो में आपके साथ कंप्लीट डिटेल शेयर कर। अब किसी भी बाइक के हैंडल कप रिप्लेस करने के लिए हमें ये 3 बोल्ट जो हैं, 2 बोल्ट और 1 नट, ये खोलना पड़ेगा। ये हैंडल वाला नट और 14 नंबर वाले बोल्ट। उसके लिए आपके पास एक अदद हैंडल चाबी होनी चाहिए। जितनी भी बाइक हैं, चाहे वो 70 सीसी, 125 सीसी या 150 सीसी बाइक होती हैं, ये जो हैंडल का चेक नट होता है इसके ऊपर एक रबड़ का कवर ज़रूर मौजूद होता है। अब उस रबड़ के कवर के बहुत सारे फ़ायदे हैं। अब ये रबड़ का कवर बआसानी मार्केट से मिल भी जाता है, हम आपको लगा के भी दिखाएंगे। अब हमने हैंडल कप रिप्लेस करने हैं तो हमने चेक नट जो है उसको खोल लेना है। अब आप यहाँ पे देखें कि ये जो गोलियाँ हैं इन पे भी बहुत ज़्यादा रस्ट लगा हुआ है। ये जो कोन है इसके ऊपर भी जंग लगने की वजह से खड़े बन चुके हैं जिस जगह पे गोलियाँ चलती हैं। यही वजह है कि हैंडल जो है वो जाम हो रहा था जहाँ पे उसको एडजस्ट होना चाहिए और उसको अगर हम लूज़ करते थे तो फिर वो आवाज़ पैदा करता था। इसी तरह ये नीचे जो कप है ये भी इसी तरह प्रॉब्लम कर रहा है। अब ये जो ऊपर वाली साइड है इस जगह पे बहुत ज़्यादा मिट्टी आई हुई है और साथ में जंग भी लगा हुआ है, ये नहीं होना चाहिए। अब ये मिट्टी इस वजह से आई है कि ऊपर वाले एरिया में लुब्रिकेशन जो है वो होती रहती है, क्योंकि जब आप ट्यूनिंग वगैरह करवाते हैं तो ऑयल वगैरह जो है वो लगा दिया जाता है। अब ऑयल लगने की वजह से, रबड़ ना होने की वजह से इसमें डस्ट जो है वो जम जाती है और जिसकी वजह से गोलियाँ और कप जो हैं वो जाम हो जाते हैं। नीचे वाली साइड पे भी एक अदद रबड़ होती है ताकि डस्ट वगैरह जो है वो अंदर ना आ जाए। अब हमने क्या करना है, इस कोन को निकालना है। दोनों साइडों पे पंचिंग करेंगे तो बराबर जो है कप इजीली निकल जाएगा। अब हमने इसका कप निकालना अंदर से, फ्रेम के अंदर से। कप को निकालने के लिए दोनों साइडों पे बराबर पंचिंग करनी है ताकि कप सीधा निकले और जो आप नया कप फिट करेंगे वो भी सीधा फिट हो। अब अगर आप यहाँ पे गौर से देखें तो ये आपको पानी भी नज़र आ रहा है, ठीक है, और जंग भी लगा हुआ है। ये पानी यहीं से ऊपर से जा रहा था जो सारे मामलात जो है वो डिस्टर्ब कर रहा था। अब इस सारे एरिए को प्रॉपर अच्छी तरह वॉश कर लेना है या फिर किसी कपड़े की मदद से अच्छी तरह सफाई कर लेनी है। अभी हम हैंडल कोन सेट जो है वो फिट करने लगे हैं। क्रॉनली फान कंपनी का 70 सीसी बाइक में
आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी का मिल जाता है। ये कॉमन होता है 70 सीसी बाइक या 125 सीसी बाइक में सेम ही लगता है। इसके साथ ये मुकम्मल सेट होता है, गोलियाँ भी आपको साथ ही मिलती हैं, हमने जस्ट इसको फिट कर देना है। ये इसकी कोन है, ये इसके कप हैं और ये इसकी गोली सेट है, ठीक है। ये हमने इसको ऐसे ही फिट कर देना है ग्रीस वगैरह लगा के। अब फिट करने के लिए बाकी जो प्रोसेस है वो आपको दिखाते हैं। जब आप पंचिंग कर रहे होते हैं, पंचिंग ही आपको बता देती है कि कब जो है अपनी जगह पे बैठ गया या नहीं बैठ गया। अब जो पंच कर रहा हूँ वो हार्ड ठोस आपको पंचिंग फील हो रही है, यानी कब जो है अपनी जगह पे बिल्कुल परफेक्ट बैठ चुके हैं। अब ये दो कोने हैं, इसमें अगर आप गौर से देखें, एक का सुराख जो है थोड़ा लूज़ है, एक का सुराख थोड़ा तंग है। जो लूज़ सुराख वाली कोन होगी वो हमने ऐनक में फिट करनी है, नीचे वाली साइड में। अब इसके नीचे यहाँ पे ओल्ड मॉडल में एक अदद वार्शल भी होती है, वो वार्शल आपने ज़रूर चेक कर लेनी है। उसके बाद सील ठप्पे की मदद से, शॉक सील वाला जो कूलर होता है उसकी मदद से इस कप को अपनी जगह पे बासानी आप फिक्स कर सकते हैं। अब ये फिक्स हो चुका है, अब हमने रबड़ का रिंग जो है वो रख देना। ये रबड़ का रिंग बेसिकली आप टैपर्ड कवर वाला भी रख सकते हैं, कुछ किसी हद तक डस्ट जो है वो कवर हो जाएगी। ये रबड़ का रिंग जो है हमने यहाँ पे फिट कर दिया, अगर आप गौर से देखें। अब हमने ग्रीस लगानी है, ग्रीस अच्छी क्वालिटी की आप लगाएंगे तो देर पा चलेगी। उसके बाद ये गोली सेट जो है आपने ऐसे उल्टा नहीं फिट करना, ये ऐसे सीधा होता है, ऐसे ही आपने फिट करना है। और इसके ऊपर भी आपने प्रॉपर ग्रीस जो है वो लगा देनी। और फिर आपने इसके ऊपर ये वाली कोन जो है इसको फिट कर देना है। नीचे वाली जो कोन है इसके ऊपर हमने ग्रीस लगानी है। गोली सेट दूसरी तरीके से, यानी ऊपर वाली साइड पे हमने ऐसे फिट किया, नीचे वाली साइड पे ऐसे फिट करना है। और इसके ऊपर भी हमने प्रॉपर ग्रीस लगा देनी है। अब हमने ऐनक को बाइक के चेसी के साथ फिक्स कर देना है। अब ये वाली रबड़ जो है अलग से मिल जाती है, इस रबड़ को हमने इस नट के अंदर फिक्स कर देना है। ये जगह बनी हुई है स्पेशल, आपने यहाँ पे ऐसे इसको फिक्स करना है। अब ये थोड़ी सी अगर रबड़ हार्ड हो सर्दी की वजह से तो आप इसको नरम करेंगे तो आसानी के साथ यहाँ पे फिक्स हो जाएगी। अब ये रबड़ जो है नरम हो चुकी है, अब इसको हमने यहाँ पे ऐसे फिक्स कर लेना। अब ये प्रॉपर फिक्स हो चुकी है, अब हमने इस नट को लगा देना है। अब इस नट को आप जितना मर्ज़ी टाइट कर लें, हैंडल जो है वो जाम नहीं होगा और आवाज़ भी पैदा नहीं करेगा। अब इस रबड़ का कमाल देखें आप, ये रबड़ यहाँ पे बिल्कुल फ़िक्स हो चुकी है और बिल्कुल आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से फ़िक्स हो चुकी है। ना तो डस्ट अंदर जाएगी और ना ही पानी जाएगा। यहाँ से ऊपर से जो पानी है नीचे वाले कप की तरफ भी जाता है। दोनों कप जो हैं गोलियाँ वो इसी वजह से डैमेज होती हैं। अब यहाँ पे कप की फ़िटिंग जो है वो प्रॉपर हो चुकी है। अब हमने केबल्स की एडजस्टमेंट करके ऊपर वाली जो हैंडल प्लेट है उसको कस देना है। पहले हमने सेंटर वाला जो नट है हैंडल वाला उसको अच्छे से टाइट करना है, फिर शॉक वाले बोल्ट जो हैं उनको टाइट करना है। अब आपको याद होगा हमने नीचे वाला चेक नट जो है ग्रिप प्लास की मदद से प्रॉपर टाइट किया है। उसके बावजूद हैंडल जो है वो बिल्कुल फ्री हालत में है, जाम भी नहीं है और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं है। इंशाल्लाह ताला जंपों में आवाज़ भी नहीं करेगा। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।